बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल दोस्ती ऑटोज एंड बाइक स्पेशलिस्ट। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे जिस टॉपिक के रिलेटेड बात करेंगे वो टॉपिक ये है कि जो न्यू मोटरसाइकिल होती है, होंडा वालों ने जितनी भी मोटर बाइक लॉन्च की हैं तो वो सब टिक टिक की आवाज क्यों करती हैं जब हम बाइक को बंद करके खड़ा करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं उसी टॉपिक के रिलेटेड बात करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको वो आवाज सुनवा देता हूं। प्यारे दोस्तों, आपने आवाज तो सुन ही ली होगी कि ये टिक टिक की आवाज कहां से आ रही है और क्यों आ रही है, इंजन के अंदर क्या फॉल्ट है। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में पूरी तफसील के साथ बताऊंगा कि ये आवाज क्यों आती है। तो कुछ जो हमारे मैकेनिक हजरात हैं वो ये बोलते हैं कि जब हम बाइक को रन करके खड़ा करते हैं, ठीक है, तो जो इंजन ऑयल होता है वो कतरात के जब उसके एक जगह पर इकट्ठे हो रहे होते हैं तो वो आवाज करते हैं क्योंकि इंजन ऑयल गर्म होता है। और कुछ जो मैकेनिक हजरात हैं वो ये बोलते हैं कि जब आप बाइक को 2 या 4 या 10 किलोमीटर रन करते हैं, रन करने के बाद बाइक गर्म होती है, गर्म होने की वजह से बाइक की जो क्लच प्लेट्स होती हैं वो टिक टिक की आवाज करती हैं। और कुछ जो हमारे दोस्त हैं वो ये कहते हैं कि इसका ये जो इंजन है ना, इंजन के अंदर फॉल्ट है, इंजन खोलना पड़ेगा, इंजन खोल के ही पता चलेगा कि कौन सी चीज आवाज कर रही है। तो ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो ब्रांड न्यू बाइक होंडा की, सुजुकी की, यामा की, किसी भी कंपनी की, चाइना की बाइक लेके आते हैं तो उनकी जो बाइक होती है जब उसको बंद करके खड़ा करते हैं तो वो टिक टिक की आवाज करती है। ये वीडियो खास उनके लिए है क्योंकि वो परेशान हो जाते हैं कि अभी न्यू बाइक लेके आए हैं शोरूम से तो ये अभी टिक टिक की आवाज कर रही है, पता नहीं इंजन के अंदर क्या फॉल्ट है। तो प्यारे दोस्तों, उसके फॉल्ट ना तो उसके ऑयल के अंदर फॉल्ट होता है, ना ही उसकी क्लच प्लेट्स के अंदर फॉल्ट होता है और ना ही उसका इंजन के अंदर फॉल्ट होता है। ठीक है, इंजन ऑयल के अंदर भी फॉल्ट नहीं होता, क्लच प्लेट्स के अंदर भी फॉल्ट नहीं होता और ना ही ओवरऑल इंजन जो होता है उसके अंदर फॉल्ट होता है। उसके जो सलेंसर होता है, सलेंसर जब हम बाइक को रन करते हैं, बाइक 2 या 4 किलोमीटर चलती है या 10 किलोमीटर चलती है तो जो सलेंसर के अंदर जाली होती है, सलेंसर मफलर जिसे बोलते हैं, वो गर्म हो जाती हैं। गर्म होने की वजह से प्यारे दोस्तों वो इतनी गर्म हो जाती हैं तो जब हम बाइक को बंद करके खड़ा करते हैं तो जब उसको आम टेम्परेचर में जो हवा चल रही है वो जब हवा लगती है उस जाली को, ठीक है, तो फिर वो टिक टिक की आवाज कर रही होती है, वो ठंडी हो रही होती है। ठीक है, वो जो सलेंसर की जाली होती है वो ठंडी हो रही होती है, तब वो टिक टिक की आवाज करती है। आप कभी ट्राई करके देखिएगा कि जब बाइक का सलेंसर गर्म होगा तो आप उसके ऊपर पानी गिरा के देखिएगा, ठीक है, तो जब पानी गिराएंगे तो तब वो टिक टिक की आवाज करेगा। इसी तरह कोई भी निकल क्रोम की चीज होती है, जब उसको आग लगती है, आग लगने के साथ जब उसको हवा दी जाती है तो तब भी वो टिक टिक की आवाज करती है। और जो टीन होता है घी वाला, उसके अंदर भी आप ट्राई करके चेक कर सकते हैं, उसके ऊपर भी निकल क्रोम हुई होती उसे है। आग लगाएं, आग लगाने के बाद उसे हवा दें तो वो भी टिक टिक की आवाज करती है। तो ये आप ट्राई करें, ठीक है, ट्राई करके आप चेक कर सकते हैं। इसी तरह जब सलेंसर के अंदर जो जाली होती है, जब आप बाइक को रन किए जा रहे हैं इंजन के अंदर, ठीक है, इंजन हीट अप हो गया है, सलेंसर हीट अप हो गया, गर्म हो गया है, गर्म होने के साथ जो जाली होती हैं, ठीक है, वो भी गर्म हो जाती हैं। जब वो गर्म हो जाती हैं तो जब हम बाइक को खड़ा करते हैं तो वो गर्म जो लोहा होता है उसको जब आम टेम्परेचर वाली हवा लगती है तो आम टेम्परेचर वाली हवा लगने से वो टिक टिक की आवाज करता है। तो इसके अंदर कोई फॉल्ट नहीं होता, ना इंजन के अंदर फॉल्ट होता है, ना ही क्लच प्लेट्स के अंदर फॉल्ट होता है और ना ही इंजन ऑयल एक जगह पर इकट्ठा हो रहा होता है। ये कोई फॉल्ट नहीं होता, तो घबराने की जरूरत नहीं है और ना ही इंजन खुलवाने की जरूरत है। ठीक है, तो मेरे दोस्त, मेरी ये वीडियो उन दोस्तों के लिए जो ब्रांड न्यू बाइक लेके